नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर ज्योति और आपका इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बायो कॉम्बिनेशन 6 टैबलेट के बारे में। ये जो मेडिसिन है ये आपको कहां पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको कौन सी ऐसी डिसीज कंडीशन है उधर ये मेडिसिन आप इस्तेमाल कर सकते हैं, और ये मेडिसिन जो है ये आपको कैसे इस्तेमाल करनी है इसके बारे में डिटेल में आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन इससे पहले आपने मेरे इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए। उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी नए वीडियोस अपलोड करूंगी तो सबसे पहले आपको उस वीडियोस के नोटिफिकेशन आते रहेंगे और इससे आप मेरा एक भी वीडियो मिस नहीं कर पाएंगे। और आपको अगर मुझसे डिटेल में ऑनलाइन कंसल्टेशन करना है तो मैंने जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया है उस पर आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं और हम ऑनलाइन कंसल्टेशन जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये जो बायो कॉम्बिनेशन 6 टैबलेट है ये आपको शॉबे कंपनी की या फिर एसबीएल कंपनी की भी मिल सकती है। और ये जो मेडिसिन है ये एक वेल बैलेंस्ड मेडिसिन जो है, वेल बैलेंस्ड कॉम्बिनेशन है जिसमें बहुत सारे मेडिसिन जो है वो मिले हुए हैं। तो ये बहुत सारे मेडिसिन उसमें मिले हुए हैं। तो ये क्या करता है कि आपको कफ या फिर कोल्ड की तकलीफ है, कटार की तकलीफ है, खांसी की तकलीफें है, या फिर आपको सांस लेने में दिक्कत होती है, सांस लेने में आपको तकलीफ होती है और उसके साथ आपको बुखार जैसी तकलीफें है, एक्यूट फेब्राइल इलनेस हम जिसे बोलते हैं, वायरल फीवर हम जिसे बोलते हैं, तो ऐसी अगर तकलीफें हैं और उसी के साथ आपको सिर दर्द बहुत ज्यादा है तो उसको कम करने का काम ये मेडिसिन जो है, ये मेडिसिन का कॉम्बिनेशन जो है जिसे हम बायो कॉम्बिनेशन 6 बोलते हैं, तो ये आपको मदद करता है। अब हम बात करेंगे कि ये जो बायो कॉम्बिनेशन 6 टैबलेट है तो इसमें कौन से मेडिसिन मिले हुए हैं। तो इसमें पहली जो मेडिसिन मिली हुई है वो है फेरुमफॉस। अगर आपको जो भी गले की खराश होती है, थ्रोट पेन होता है, थ्रोट इन्फेक्शन होता है, वायरल फीवर होता है तो उसमें ये मेडिसिन मदद करती है। नेक्स्ट जो मेडिसिन इसमें मिली हुई है वो है कालीमूर। नेक्स्ट मेडिसिन जो है वो है मैकफॉस और नाइट्रोम्यूर और नेट्रम से। ये 5 मेडिसिन जो है होम्योपैथिक मेडिसिन इस बायो कॉम्बिनेशन में मिले हुए हैं और आपको जो भी तकलीफें होती है कटार के रिलेटेड उसको कम करने का काम ये मेडिसिन करती है। अब हम बात करेंगे कि ये जो मेडिसिन है ये आपको कौन सी ऐसी सिचुएशन है, कौन से ऐसे सिम्टम्स है उधर आपको मदद करेगी, आपको हेल्प करेगी, उसके बारे में डिटेल में अब हम बात कर लेते हैं। तो ये जो मेडिसिन है खासकर आपको टॉन्सिल्स, यहाँ पर जो आपकी टॉन्सिल्स की जो ग्रंथि होती है उसका एनलार्जमेंट हो जाता है, आपको कभी कभी इधर स्वेलिंग भी महसूस होती है और निगलने में आपको तकलीफ होती है तो आपके टॉन्सिल्स जो है वो एनलार्ज हो जाते हैं, आपके टॉन्सिल्स का आपको इन्फेक्शन होता है और आपको सांस लेने में भी दिक्कत होती है। तो ऐसी अगर परेशानियां होती है तो उसको ठीक करने का काम ये बायो कॉम्बिनेशन 6 मेडिसिन करती है। अगर आपको लगातार टॉन्सिल्स की तकलीफ होती है, चाहे वो एक्यूट हो या फिर क्रॉनिक हो, बार बार होने वाला जो टॉन्सिलाइटिस है तो उसको ठीक करने का काम ये मेडिसिन करती है बायो कॉम्बिनेशन 6। नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम है जैसे कि आपके थ्रोट में, गले में आपको बहुत ज्यादा दर्द महसूस होता है, खराश महसूस होती है, आपको थ्रोट का इन्फेक्शन हो जाता है तो उस वक्त ये मेडिसिन जो है ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आपको थ्रोट का इन्फेक्शन होता है तो आपको खांसी की तकलीफ जरूर होती है, तो वो खांसी जो है वो ड्राई होती है, सूखी खांसी होती है, तो सूखी खांसी को रिलीफ करने का काम ये मेडिसिन करती है। आपको इतनी खांसी चालू हो जाती है कि उस वक्त आपको चेस्ट पेन या फिर दर्द बहुत ज्यादा होता है, एब्डोमेन में भी बहुत ज्यादा दर्द होता है और आपको सोने में भी दिक्कत होती है, सोने के साथ आपको खांसी चालू हो जाती है और आपके चेस्ट में, आपके पेट में खांसी की वजह से बहुत ज्यादा दर्द महसूस होता है। तो ऐसी अगर ड्राई खांसी है और खांसी की वजह से आपका पूरा बदन दर्द करता है तो उस वक्त ये मेडिसिन आप जरूर इस्तेमाल करेंगे और आपको जो भी ड्राई खांसी की तकलीफें है उससे राहत मिल सकती है। नेक्स्ट बेनिफिट है इसका कि अगर आपको नाक में से बहुत ज्यादा पानी बहता है, नाक में से डिस्चार्जेस आते हैं, वो कभी कभी वाटरी डिस्चार्जेस रहते हैं या फिर वाटरी थिक या फिर येलोइश थिक डिस्चार्जेस रहते हैं और म्यूकस डिस्चार्जेस रहते हैं, तो उस वक्त ये मेडिसिन जो है या आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और आपको कंटिन्यू डिजायर होती है कि आप डीप ब्रीथ यानी कि लंबी सांस लेने का प्रयास करते हैं, तो उस वक्त ये मेडिसिन आप अगर इस्तेमाल करते हैं तो आपको जो भी तकलीफें होती है कटार के रिलेटेड, सांस के रिलेटेड, वो पूरी ठीक हो जाती है। नेक्स्ट और इम्पोर्टेंट सिम्टम है जैसे कि अगर आपको ड्राई खांसी है और उसके साथ आपको चेस्ट में पेन है और आपको नोज जो है, आपका नाक जो है वो ब्लॉक होता है, आपको सांस लेने में तकलीफ होती है, तो उस वक्त मेडिसिन आप इस्तेमाल कर सकते हैं और आपकी जो भी तकलीफें है वो ठीक हो सकती है। अब हम बात करेंगे कि ये जो बायो कॉम्बिनेशन 6 मेडिसिन है इसका इस्तेमाल आपको कैसे करना है। तो ये जो मेडिसिन है ये टैबलेट फॉर्म में आती है, पहले भी हमने बात की कि ये बायो कॉम्बिनेशन 6 टैबलेट है तो ये टैबलेट फॉर्म में आती है। इसके 4 टैबलेट आपको दिन में 3 बार लेने हैं, सुबह, दोपहर और शाम। ये अडल्ट का डोज हुआ। चिल्ड्रन में आपको ये मेडिसिन जो है इसका डोज हाफ करना है, यानी कि 2 ही टैबलेट आपको दिन में 3 बार लेने हैं, सुबह, दोपहर और शाम। ये मेडिसिन आप लगातार इस्तेमाल करते हैं
5 या 6 महीने के लिए, तो आपको जो भी पुरानी तकलीफें होती है टॉन्सिल्स की या फिर कटार की या फिर कफ की, थ्रोट इन्फेक्शन की, तो वो ठीक हो जाती है। तो ये जो मेडिसिन है ये आप खाने के बाद आधे घंटे के बाद लेंगे, हाफ आवर आफ्टर मील ये मेडिसिन आप लेंगे। और ये मेडिसिन जो आप इस्तेमाल करते हैं तो आपको जो भी स्ट्रॉन्ग फूड जो होते हैं उसको अवॉइड करना है, जैसे कि कॉफी है या फिर प्याज है तो उसको अवॉइड करना है। ये मेडिसिन आप लगातार इस्तेमाल करेंगे तो आपकी जो भी तकलीफें है वो कम हो जाएगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो मेरे इस यूट्यूब चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए। उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। थैंक यू। चैनल सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करें।